हेलो दोस्तों, कौन कौन सा जानवर है आज मैं आप लोग को सब दिखाने वाली हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और जो जो जानवर आप लोगों को पता हो वो कमेंट करके ज़रूर बताना कौन कौन से जानवर हैं यहाँ पे। ठीक है दोस्तों।
कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं दोस्तों, कोई लाइक सब्सक्राइब कमेंट कर ही नहीं रहा है। प्लीज़ एक लाइक कमेंट कर देना। हम लोग वहाँ से आए, फिर मच्छी मार्केट आए, मच्छी ली, फिर घर पे आके मच्छी बना के खा के फिर आराम से सो गए। बहुत दूर था दोस्तों, बहुत दूर।